हेलो दोस्तों, देख सकते हैं रिले चेक कर रहे हैं क्वांटिटी से। देखिए ओवरलोड ख़राब है ये। इसका कंप्रेसर अर्थ चेक कर लेंगे। पहले तीनों पॉइंट चेक कर लें, पॉइंट बता रहा है कि नहीं। तीनों पॉइंट चेक कर लेंगे, फिर अर्थ चेक करेंगे अर्थ है कि नहीं कंप्रेसर। अब देखिए अर्थ चेक करते हैं इसका। एक कंप्रेसर के पॉइंट में एक बॉडी में लगाएंगे। देखिए लाइट जल रही है इसकी, अर्थ हो चुका है कंप्रेसर। ये तीनों पॉइंट अर्थ हैं इसके। कंप्रेसर ख़राब है।